मेरा नाम है कृष्णा शर्मा और आप देख रहे हैं टेक्नो टॉक्स कंपनी। हमारे चैनल को लाइक करेगा, सब्सक्राइब करेगा और कमेंट करना ना भूलिएगा। आप जितने कमेंट करेंगे आपको और भी अच्छी अच्छी वीडियो बना के देंगे। और आज हम आपको बताने वाले हैं कि आप एक कमरे में कैसे अच्छे से क्रिकेट खेल सकते हैं शांति के लिए। अगर आप घर में बोर हो रहे हैं तो आप प्लीज इस वीडियो को देखिएगा और कैसे खेलते हैं क्रिकेट एक कमरे में, वो आज आपको बताएंगे। तो बोल लेंगे और बैठ लेंगे और फिर हम अपने सामने वाली दीवार अगर खाली रहे तो हम सामने वाली दीवार में बॉल फेंक के खेल सकते हैं। जैसे आपका जो मर्जी आप वो बॉल करके आप खेल सकते हैं। तो जैसे आप क्रिकेट जैसे करके खेलेंगे और जैसे टॉस करके आप खेल सकते हैं और फिर आप ऐसे थोड़ा कमर तक खेल सकते हैं बॉल। आपका जो मर्जी आप वो खेल सकते हैं। आपका जैसे आपका मन हुआ बाउंसर करने का तो आप थोड़ा ऊंचाई में फेंक के आप अपने हिसाब का बाउंसर कर सकते हैं। तो हमारा वीडियो आज का यही था। तो आज हम लोग के आपसे एक शिकायत है कि आप हमारा वीडियो देखते